हेलो दोस्तों, A1 EV सर्विसेज में आपका स्वागत है। आज 3 जुलाई है। आज हमारे पास एक पार्सल ओजस्वी मोटर्स छिंदवाड़ा से रिसीव हुआ है। इसमें भैया ने मेरे को कुछ मोटर कंट्रोलर भेजे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें 3 मोटर और 2 कंट्रोलर रिपेयरिंग के लिए आए हैं। ये एक CY गोल्ड की 1000 वाट की मोटर है। आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके से बर्न हो गई है। आपको भी अगर इसी तरीके से ई-रिक्शा ई-बाइक के कंट्रोलर मोटर की रिपेयरिंग करानी है तो आप मेरे पास भेज सकते हैं। मेरा पता है A1 EV सर्विसेज, आनंद नगर बस स्टॉप, रजा चौक रोड, जबलपुर, मध्य प्रदेश।